لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين او كما قال عليه الصلاة والتسليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم بزرگ و عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو آخری امت بنایا ہے اور جس نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا ہے وہ بھی آخری نبی ہے تو ہم سب آخری نبی کی آخری امت اور اللہ نے ہم سب کو جو کتاب عطا فرمائی ہے جس کا نام کلام الہی قرآن مجید ہے وہ بھی آخری کتاب ہے تو اب نبی کے بعد کوئی نبی نہیں امت کے بعد کوئی امت نہیں اور اس کتاب کے بعد کوئی کتاب نہیں ہوگی قرآن پاک کے اندر اللہ نے اس کائنات کی حقیقت کو بیان فرمایا ہے جو بندہ بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اس کے لیے یہ ایمان لانا ضروری ہے دل کے اندر یہ اقرار کرنا ضروری ہے کہ یہ کائنات کو بنانے والا صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے کائنات ہی نہیں کائنات کی تمام چیزیں چاہے وہ بڑی ہوں یا چھوٹی چاہے وہ نبادات سے تعلق رکھتی ہو جمادات سے تعلق رکھتی ہو انسان ہو یا فرشتہ اس کائنات کے ذرے ذرے کو پیدا کرنے والا اللہ ہی ہے یہ عقیدہ رکھنا یہ نظریہ رکھنا دل سے اس کا اقرار کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے ضروری ہے اس کے بغیر وہ مسلمان ہی نہیں اس کے بغیر وہ مومن ہی نہیں تو ایک تو عقیدہ یہ رکھنا ہے دوسرا یہ کہ اس کائنات کی تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے لیے بنائی ہے اس کائنات کی تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے فائدے کے لیے بنائی ہے ان الدنیا خلقت لکم ایک حدیث میں ہے ان الدنیا خلقت لکم دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے پیدا کی گئی ہے وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ لیکن تمہیں دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا گیا بلکہ تمہیں آخرت کے لیے پیدا کیا گیا ہے تو ایک عقیدہ یہ رکھنا بھی ضروری ہے کہ اس کائنات کی تمام چیزیں اللہ نے چونکہ میں انسان ہوں تو میرے فائدے کے لیے بنائی ہے پھر اللہ نے کائنات کا نظام ایسا چلایا ہے کہ اس دنیا کے اندر اس کائنات میں جتنی چیزیں ہیں وہ انسانوں کے لیے یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ کون سی چیز کا کیا فائدہ ہے اور کون سی چیز کا استعمال کا کیا طریقہ ہے کس چیز کا کیا فائدہ ہے اور اس کے استعمال کا کیا طریقہ ہے جب انسان کو یہ معلوم ہوگا تو پھر وہ اللہ کی فرما برداری والی زندگی بسر کرے گا جیسے کائنات میں بے شمار چیزیں ہیں
दरख्त है, मकान है, दुकान है, दूसरे इंसान है, जानवर है। जानवर की मिसाल ले लो, रास्ते से चलता हुआ जानवर है, तो ये मालूम होना चाहिए कि इसका क्या फायदा है, फिर इसका इस्तेमाल का क्या तरीका है। ये अल्लाह तबारक व तआला वही के जरिए इंसानों को बतलाया करते थे। आदम अलैहिस्सलाम से सिलसिला शुरू हुआ, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सिलसिला खत्म हुआ, ये बतलाने के लिए कि इस कायनात की कौन सी चीज का फायदा क्या है, उसको इस्तेमाल कैसे करना है। जैसे रास्ते से गुजरता हुआ जानवर कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है, वही आएगी पैगंबर के पास, वो बतलाएंगे कि ये जानवर हलाल है, इसको खा सकते। फिर हलाल है का ये मतलब नहीं कि कोई भी हलाल जानवर रास्ते से चल रहा हो तो उसको पकड़ लो, घर में ले जाकर ज़बह कर लो, खा लो, ऐसा नहीं है। हलाल होने का मतलब ये है कि ये तुम्हारी मिल्कियत हो, तुम इसके मालिक बन चुके हो। जैसे बकरा है, इसको तुमने खरीद लिया, अब खरीदने के बाद भी तुम जैसे चाहो नहीं खा सकते कि अभी बकरा जानदार है, उसमें जान है, और तुम अपने चाकू और कैंची से उसके बदन को जहां से चाहो काट कर खाओ, ऐसा भी नहीं है। फिर उसका एक तरीका है जो वही के जरिए नबी को बतलाया गया कि इसको ज़बह करो, जब ये हलाल हो जाए तो फिर अब इसको खा सकते हैं। तो गोया हर तमाम कायनात की जितनी चीजें हैं, हर चीज के इस्तेमाल का क्या तरीका है, कैसे इसको इस्तेमाल करना है, कैसे इसको बरतना है, ये अल्लाह ने अंबिया के जरिए इंसानों को बतलाया है। कुरान पाक में अहादीस मुबारका के अंदर यही सब कुछ बयान किया गया है। अगर हम उसको अपनी आम जबान में कहें तो जिंदगी गुजारने का तरीका, जिंदगी गुजारने का सलीका, ये अल्लाह बतलाते हैं अपने कलाम में, अपने अंबिया के जरिए। फिर उसके बाद उस पर इनामत है, जो अल्लाह के नबी के बताए हुए तरीके पर जिंदगी बसर करता है, कायनात की चीजों को वैसे बरतता है जैसे अल्लाह ने नबी के जरिए बतलाया कि ये जायज है, इसको इस्तेमाल करो, ये नाजायज है, इससे रुक जाओ, इसका फायदा ये है। जो ऐसे जिंदगी बसर करता है वो अल्लाह की निगाह में कामयाब कहलाता है, और जो इस चीज को पामाल कर देता है कि मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है, मैं जैसे चाहूंगा वैसे जिंदगी बसर करूंगा, मैं जैसे चाहूंगा कायनात की चीजें वैसे बरतूंगा, वैसे इस्तेमाल करूंगा, मुझे नऊज़ बिल्लाह अल्लाह रसूल की कोई परवाह नहीं है, मेरी जिंदगी है, मेरी लाइफ है, इसलिए मेरा ही तरीका चलेगा, तो ऐसे लोग कल कयामत के दिन अल्लाह के यहाँ नाकाम शुमार होंगे। वही मिसाल, जानवर को लिया और अपनी मर्जी से खा रहा है, नाकाम हो जाएगा। तो इस कायनात की चीजें अल्लाह ने इंसान के लिए बनाई, और फिर उसको बरतने का तरीका भी नबियों के जरिए बतलाया। जो सही तरीके से बरतेगा वो कामयाब होगा, गलत तरीके से बरतेगा वो नाकाम हो जाएगा। अगर हम अपनी जिंदगी में देखें, कोई मकान में है, कोई दुकान में है, कोई कारोबार में है, जिंदगी के अंदर किसी न किसी चीज में मशगूल है, अगर इस बात को हम वहां ले जाकर देखें कि क्या मैं अल्लाह की बनाई हुई कायनात को अल्लाह के बताए हुए तरीके पर इस्तेमाल कर रहा हूं या नहीं, तो अपनी जिंदगी अपने सामने साफ नजर आ जाएगी। कितने लोग ऐसे मिल जाएंगे जो अल्लाह की दी हुई नियामतें, अल्लाह की बनाई हुई चीजों को अल्लाह की मर्जी के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, इसी का नाम जुल्म है, और ऐसे करने वाले अल्लाह की निगाह में जालिम है, और जालिम को दुनिया भी सजा देती है, अल्लाह भी सजा देंगे। इसीलिए इंसानों की रहनुमाई के लिए अल्लाह ने नबी भेजे, इंसानों को जिंदगी सही गुजारने के लिए अल्लाह ने अपना पाक कलाम दिया। दुनिया से रुखसत हो रहे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए कि अब नबी कोई नहीं आएगा तो कुरान से जोड़ा उम्मत को, और अपने पाक अहादीस मुबारका से जोड़ा,
कि तुम मेरे बाद जिंदगी गुजारने का तरीका कैसे सीखोगे? कुरान के जरिए। कुरान तुम्हें बतलाएगा कैसे रहना है, कुरान तुम्हें बतलाएगा कैसे जिंदगी बसर करना है, कुरान तुम्हें बतलाएगा क्या हलाल है, कुरान तुम्हें बतलाएगा क्या हराम है। और जहां दुश्वारी होगी कुरान के समझने में, हदीस मुबारक बतलाएगी कि कुरान का ये मफहूम है। आज मुसलमानों की जिंदगी जो दोभर हो चुकी है, मुसलमानों की जिंदगी परेशानी के अंदर जा चुकी है, और मुसलमानों की जिंदगी खुद उन पर और दूसरों पर एक वबाल बन चुकी है, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि मुसलमान अपने पाक कलाम से, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर जा चुका। हर तरीका हमें अल्लाह ने, हर तरीका हमें हदीस ने सिखाया, जैसे जिसमें से एक बात कि हमें हुजूर से मोहब्बत करनी है, मोहब्बत का तरीका अल्लाह ने सिखाया, हुजूर की जबानी बयान करवाया कि इस कायनात में सारी चीजों से सबसे ज्यादा मोहब्बत इंसान को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होनी चाहिए। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व अन्नास अजमईन। तुम में से कोई कामिल मोमिन बन ही नहीं सकता, तुम में से यानी मुसलमानों की जमात में जिस जिसका यह दावा है कि मैं मोमिन हूं, मैं मुस्लिम हूं, प्यारे नबी फरमाते हैं तुम अपने इस दावे में उस वक्त तक झूठे हो। ला युमिनु अहदुकुम, तुम में कोई मोमिन हो ही नहीं सकता, हत्ता अकूना अहब्ब इलैही, यहां तक कि मैं महबूब बन जाऊं, मैं महबूब हो जाऊं उसके नजदीक, उसके वालिदैन से, उसकी औलाद से, वन्नास अजमईन, और तमाम दुनिया में बसने वाले इंसानों से। गोया कि कायनात की तमाम चीजों में सबसे ज्यादा महबूब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात इंसान के नजदीक हो जाए। ये मेयार है एक मुसलमान के हकीकी मुसलमान होने का, ये मेयार है एक मोमिन के हकीकी और कामिल मोमिन होने का। इस मेयार पर हम अपने आप को जांचे तो पता चलेगा हम में से अक्सरियत इस मेयार पर खरी नहीं उतरती। किसी को उसका कारोबार महबूब है, किसी को उसके वालिदैन महबूब है, किसी को उसकी जिंदगी महबूब है, किसी को उसकी बीवी और बच्चे महबूब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के अलावा दूसरी चीजें महबूब है। आप कहोगे कि आप कैसे कह दे रहे हो कि हमारे नजदीक हुजूर से ज्यादा दूसरी चीजें महबूब है, हम तो हुजूर पर मरने के लिए, हुजूर पर मिटने के लिए, हुजूर के लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए हमेशा तैयार है, आप कैसे कह सकते हो कि हमें हुजूर से मोहब्बत नहीं? तो मोहब्बत का मेयार, मोहब्बत मालूम करने का तरीका वो होता है इताअत और इत्तेबा से। मोहब्बत कैसे मालूम होती है कि मुझे आपसे मोहब्बत है, आपको मुझसे मोहब्बत है? इसको जांचने का तरीका, इसको मालूम करने का तरीका वह है इताअत और इत्तेबा। इताअत कहते हैं पैरवी करना, जैसा नबी ने किया वैसे करना। इत्तेबा कहते हैं जो नबी ने कहा वो मान जाओ, समझ में आ जाए तो भी, ना समझ में आए तो भी। अपने आप को नबी के मिसल बना देना, अपने आप को नबी के हर फरमान पर कुर्बान कर देना। ऐसा ना हो कि जहां नबी की ख्वाहिशात हमारी ख्वाहिशात से टकरा रही है वहां तो हम अपनी ख्वाहिशात को तरजीह दे रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं चलेगा, जो मैं चाहूंगा वो चलेगा। और जहां नबी की इत्तेबा में हमारा फायदा नजर आ रहा हो वहां नबी। जैसा कि इस जमाने के अंदर सारी दुनिया के मुसलमानों का हाल लगभग ऐसे ही बन गया, जहां नबी के नाम में फायदा नजर आ रहा है अपना वहां तो नबी, और जहां नबी के नाम में अपना फायदा नहीं है तो वहां यूं कह दिया जाता कि इस काम का मेरी जिंदगी से कोई ताल्लुक नहीं। जैसे कहा जाता है कि नबी के मिसल बन जाओ शक्ल में, सूरत में, अमल में, तो यूं कह दिया जाता कि ये जरूरी चीज नहीं है, ये जरूरी चीज नहीं है कि नबी के मिसल अपने आप को बना दिया जाए। इसलिए कि यहां ख्वाहिश अलग है नबी की और अपनी ख्वाहिश अलग है, इसलिए नबी की चाहत पर, नबी की चाहत को अपनी चाहत पर कुर्बान कर दिया। नबी चाह रहे हैं कि मेरे बंदे मेरी तरह बन जाए। कैसे? रहने में, सहने में,
अखलाक में, आदात में, अतवार में, इबादत में, रियाजत में, मेहनत में, मुजाहिदे में, दीन की दावत और दीन की तबलीग में मेरे मानने वाले, मेरे उम्मती मेरे मिसल हो जाए। लेकिन उम्मत की अक्सरियत यहाँ आकर कहती है नहीं, हम इस पर तैयार नहीं है। नबी की दावत नऊज़ बिल्ला, हम उस दावत को अपनाने के लिए, नबी की तरह घर घर जाने के लिए, नबी की तरह दूसरों से मुलाकात करने के लिए, नबी की तरह अपनों से और गैरों से मिलने के लिए तैयार नहीं है। अपनी जिंदगी में मगन है। फिर उसके बाद दावा है कि हम तो नबी की पैरवी करने वाले, तो पता चला कि हम इस दावे में झूठे हैं। ऐसी सारी जिंदगी की मिसाल ले लो, कारोबार में, मकान में, दुकान में ख्वाहिशात टकराएगी नबी की ख्वाहिश से। नबी कहेंगे कि ये हलाल है, ये हराम है, हराम से अपने आप को बचाओ। उम्मत का कसीर तबका अपने आप को हराम से बचाने के लिए तैयार नहीं है। ऐसा नहीं है कि उम्मत को मालूम नहीं है सूद हराम है, मालूम है। ऐसा नहीं है कि उम्मत को मालूम नहीं है बदनजरी नहीं करना, गैर महरम औरत पर निगाह नहीं दौड़ाना। ऐसा नहीं है कि मालूम नहीं है, मालूम है। ये भी मालूम है कि कुरान में साफ ऐलान है, अपनी निगाहों को नीचे रखो। ये भी ऐलान है कुरान और हदीस में कि अपनी तिजारत को पाक रखो, साफ रखो। कुरान में ये भी ऐलान है कि अपने मामलात को दूसरों के लिए नमूना बनाओ। लेकिन उम्मत यहाँ आकर अपने मामलात इस्लामी तरीके पर करने को भूल जाती, इसलिए कि वो ये कहता है, उसका नफ्स ये कहता है कि इस्लामी तरीके पर करेगा तो नुकसान हो जाएगा। नबी ने बशारत दी कि नहीं, नुकसान नहीं होगा, नजर आएगा नुकसान लेकिन होगा नहीं। तो अपनी ख्वाहिश को, नबी की ख्वाहिश को कुर्बान कर दिया अपनी ख्वाहिश पर। तो ये समझने की, इसीलिए जवाल है, इसीलिए अल्लाह की निगाहों से उम्मत गिरी हुई है, इसीलिए अल्लाह का गजब उम्मत पर नाजिल हुआ है। आपने मुहावरा सुना होगा, लोगों को जो तकलीफ होती ना, अपनों से गैरों के पत्थर से ज्यादा अपनों के फूल तकलीफ देते। दूसरे ने पत्थर मारा और अपने ने फूल ही फेंका सिर्फ, लेकिन अंदाज में ऐसा फेंका, फूल को ऐसे नहीं दिया बल्कि क्या करा, ऐसा फेंक कर मारा। तो एक ने पत्थर मारा तो देखा उसने कि अनजान है, तो आदमी को गिरा नहीं गुजरेगा, ठीक है कोई बात नहीं, हम तो इसको पहचानते ही नहीं। और एक हमारा चाहने वाला, उसने फूल ऐसे मार दिया मुंह पर, तो आदमी फूल से ही नाराज हो जाएगा कि मेरे को यार फूल मार दिए फेंक कर। ये अपनों की पहचान होती। तो इस कायनात में अल्लाह की निगाह में मुसलमान अल्लाह के अपने हैं, और मुसलमानों के अलावा जितनी कौमें हैं वो अल्लाह के अपने नहीं है, गैर हैं, पराए हैं, इसलिए कि उनके पास ईमान और इस्लाम नहीं है। इसलिए अल्लाह को जो दुख, तकलीफ, नाराजगी, वो गैरों के अमल से नहीं होती। गैर सूद खा रहे, गैर मार रहे, गैर जुल्म कर रहे, गैर गालियां दे रहे, गैर और पता नहीं क्या क्या कर रहे, अल्लाह को उससे कोई तकलीफ नहीं होती। अल्लाह को तकलीफ पहुंचती है जब मुसलमान जो अल्लाह के अपने हैं, रसूलुल्लाह को तकलीफ पहुंचती है जो मुसलमान नबी का नाम लेते, उनकी बदअमालियों से तकलीफ पहुंचती है। उनकी बदअमालियां, उनकी बदअखलाकियां, उनकी बदकिरदारियां ये अल्लाह को गजब दिलाती है। अनजान आदमी है, उसने मार दिया बाप को, बाप कहेगा कोई बात नहीं, बेटे ने मार दिया, बाप कहेगा अब निकल जा घर से, तेरी इतनी हिम्मत कि मुझ पर हाथ उठाता है, ये अपनेपन की। तो मुसलमान अल्लाह के अपने हैं, लेकिन आमाल मुसलमानों के रोज के रोज के वो अल्लाह को नाराज करने वाले। इबादत की लाइन ले लो, अल्लाह को नाराज करने में लगी हुई। मुसलमान नमाज पर आने को तैयार नहीं। मामलात की लाइन ले लो, मुसलमान मामलात सही करने को तैयार नहीं। सारा बातिल इस जमाने में इस्लाम को मिटाने पर तुला हुआ है, इस्लाम पर मीडिया के जरिए एतराजात करने पर लगा हुआ है, गलत फहमियां, प्रोपेगंडा फिल्मों के जरिए फैलाने पर लगा हुआ है। कायदा है, जो देखा जाता है वो समझ में आ जाता, बोली हुई बात इतने समझ में नहीं आती जितनी आंखों से देखी हुई बात समझ में आती। एक रहता किरदार, किरदार कहते हैं अपने अमल से कर कर दिखाना, एक रहता कौल, बयान करना, तकरीर।
तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके 1,24,000 सहाबा की जमात, इसने सिर्फ कौन से दीन नहीं पहुंचाया था, अपने फेल से, अपने किरदार से लोगों को बतलाया था, तो लोगों को समझ में आया था। आज लाखों के इज्तिमा में बयानात होते हैं, यूट्यूबों पर बयानात भरे पड़े हैं, जुमा इसमें बयानात होते हैं, लेकिन क्या वो मुसलमान जो बयानात सुनते हैं, वो मुसलमान जो बयानात करते हैं, उनके अपने किरदार लोगों को इस्लाम से दूर कर देते हैं। इस्लाम जो बातिल इस्लाम को मिटाने पर लगा हुआ है, उसके मुकाबले का एक ही तरीका है मुसलमानों के पास, वो है मुसलमानों के किरदार। क्या तरीका है? मुसलमानों का किरदार। हुजूर मक्के में दावत और तबलीग का काम कर रहे, अपनों और गैरों में दीन फैला रहे। मुशरिकों ने प्रोपेगेंडा किया, हम समझते हैं कि मीडिया इस जमाने में ही है, फिल्में इस जमाने में ही है, ड्रामे इस जमाने में ही है। नहीं, शक्लें बदल गई, जमाना उस जमाने में भी ये सारी चीजें थी, लोगों को इस्लाम की नफरत लोगों के दिलों में पैदा करना। तुफैल बिन अम्र दूसी रदी अल्लाह अन्हु इस्लाम से भी दूर है। मक्के में आए तो मुशरिकीन ने पकड़ लिया, कान भरना शुरू कर दिया, कह रहे इस्लाम बड़ा खतरनाक मजहब है, इस्लाम दो खानदानों को आपस में लड़ाता है, इस्लाम बाप और बेटों में नफरत पैदा करता है, इस्लाम औरतों के हुकूक, औरतों पर जुल्म करता है। इस तरीके से कानाफूसी शुरू हो गई। तो अक्सर मुशरिकीन जो मक्के में आया करते थे, वो इस बात में फंस जाते। तुफैल बिन अम्र दूसरी रदी अल्लाह अन्हु बड़े अकलमंद होशियार थे, मुशरिकीन ने समझाया, प्रोपेगेंडा किया, तो उन्होंने कहा, नफ्स ने कहा कि तुफैल तू तो होशियार है, और यूं कह दिया कि मुसलमानों की बात सुनना नहीं, उनके करीब जाना नहीं। अरे आज भी हो रहा कि नहीं हो रहा ऐसा? खुफिया तौर पर मेहनत हो रही कि हो नहीं हो रही कि मुसलमानों से दूर रहो? बड़े खतरनाक, बड़े जल्लाद किस्म के होते हैं, और उसमें नूरुन आला नूर मुसलमान करके भी वैसी दिखा देते। एक करता है, सारी उम्मत पर तोहमत लग जाती है, सारी उम्मत बदनाम हो जाती है। तो बहरहाल मैं ये पेश करना चाह रहा हूँ कि किरदार को बड़ा दखल है। तो जो मुशरिकीन मक्का आते हैं, वो मुशरिकीन की बातें सुनते, उसके बाद जब सहाबा के किरदार देख लेते, अखलाक और अमाल देख लेते, तो उनका प्रोपेगेंडा, उनकी झूठी बातें जो उनके कानों में भरी जा चुकी थी, वो अमल की बदौलत सब निकल जाती, और बड़े से बड़ा मुशरिक को इस्लाम में दाखिल हो जाता। तो इस्लाम पर जो एतराज होता ना, इस्लाम तलवार के जोर पर फैला, फिल्मों में बतलाया जाता, तंजीमें मंसूब की जाती, जिहादी तहरीकें मंसूब की जाती कि मुसलमान दूसरी कौमों को तलवार की जोर पर, बंदूक की नोक पर इस्लाम में दाखिल करते। हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु का दौरे खिलाफत है, आपकी जिराह चोरी हो गई। जिराह लोहे का जॉकेट, जाली का बना हुआ, दुश्मन का वार, दुश्मन के वार से अपनी हिफाजत करने के लिए। मुकदमा गया काजी की अदालत में, अमीरुल मोमिनीन कौन है? हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु। कौन है? यानी प्राइम मिनिस्टर भी वही, वजीर आजम भी वही, सदर ममलिकत भी वही, उनकी बादशाहत उन्हीं का मुकर्रर किया हुआ काजी वहां गई। काजी साहब ने कहा, हजरत अली ने फरमाया, ये जिराह मेरी है। उस यहूदी ने कहा, नहीं मेरी है। तो इस्लाम का कानून है कि जो दावा करे वो गवाह पेश करे कि मेरी है। हजरत अली ने दावा किया मेरी है, और जो इनकार करे, इस्लाम का कानून ये है कि वो कसम खाए। तो हजरत अली ने दावा किया, जिराह मेरी है। काजी ने कहा अपने असर अदर, आप प्राइम मिनिस्टर अदालत में आए हुए, तुम्हारे ये ले जाओ, नहीं भी है तुम्हारा तो ले जाओ, वहां नहीं। चाहे अमीरुल मोमिनीन हो, चाहे उम्मते मुस्लिमा का अदना फर्द हो, कानून सबके लिए एक। ये बात मैं इसलिए बतला रहा हूं कि इस्लाम कैसे फैला, गैर इस्लाम में कैसे दाखिल हुए, महज जबानी बोल से या फिर किरदार से मुसलमानों के। चाहे वो मुसलमान वक्त का अमीरुल मोमिनीन हो, चाहे वो मुसलमान वक्त का अदना इंसान हो, सब बाकिरदार थे।
तो अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि ठीक है मैं गवाह पेश करता हूं। लाए एक अपना गुलाम और एक अपना लड़का। इख्तलाफ है, ये फिकही इख्तलाफ जिसको इस जमाने के लोग समझते ही नहीं और समझते हैं कि गलत चीज है। फिकही इख्तलाफ रहता ना, मसलक का फिकही इख्तलाफ, रफा देन, इमाम शाफी कहते हैं करो, इमाम अबू हनीफा कहते मत करो, इसको कहते हैं इख्तलाफ। ये इख्तलाफ उम्मत के हक में रहमत है, जहमत नहीं है, बुरी चीज नहीं है। तो इमाम अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के नजदीक बेटे की गवाही मुआतबर थी खुद के हक में, और काजी शुरेह जो वक्त के काजी हैं उनके नजदीक, दोनों के पास हदीसें थी, उनके नजदीक बेटे की गवाही बाप के हक में मुआतबर नहीं। तो उन्होंने कह दिया अमीरुल मोमिनीन ये आपने जो गवाह पेश किया आपका बेटा है, और हमारे कायदे से आपके बेटे की गवाही आपके हक में मुतबर नहीं, लिहाजा आपने जो दावा किया था कि ये जिरा आपकी आप गवाह पेश नहीं कर सके, ये जिरा दे दी उठाकर यहूदी को, फैसला कर दिया यहूदी के हक में। हज़रत अली ने कहा ठीक है, जो अदालत का फैसला हमें मंजूर है। वो यहूदी जिरा लेकर कोर्ट के बाहर निकला और फरमाने लगा अली तुम्हें मालूम था कि जिरह भी तुम्हारी है, तुम्हें यह भी मालूम था कोरट भी तुम्हारी है, फिर भी तुमने कोरट के फैसले को मान लिया। फरमाया ये कानून है अल्लाह का बनाया हुआ, मैं गवाह पेश नहीं कर सका, लिहाजा तुम्हारे हक में फैसला तुम्हारा। वो यहूदी कहने लगा ये जिरह ले लो आपकी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मैं गवाही देता हूँ इस बात की कि मुहम्मद अल्लाह के रसूल है। ये अली के किरदार से, मुसलमान के किरदार से यहूदी इस्लाम में दाखिल हो गया। आज अकोला के अंदर नहीं, महाराष्ट्र में नहीं, हिंदुस्तान में नहीं, पूरे आलम में बता दो कि मुसलमानों के किरदार से गैर इस्लाम में दाखिल हो रहा है। जहां कहीं सुनने में मिलता कोई कुरान पढ़ रहा है, कोई हदीस पढ़ रहा है, कोई हुजूर की सीरत पढ़ रहा है, वो इस्लाम में दाखिल हो रहा है। मुसलमानों के किरदार से जो मुल्क के मुल्क इस्लाम में दाखिल होते थे, शहर के शहर और कबीले के कबीले इस्लाम में दाखिल होते थे, वो खत्म हो चुका। इसको खत्म करने का वबाल, इसको खत्म करने का गुनाह वो उम्मत के सर है, मेरे और आपके सर पर है। हमने ये सिलसिला खत्म किया अपने मुआमलात, अपनी मुआशरत को खराब करके। इसलिए हम अल्लाह की अदालत में मुजरिम हैं, और मुजरिम को सजा दी जाती है दुनिया में भी और आखिरत में भी। दुनिया की सजा अल्लाह के नजदीक वो जिल्लत है, दुनिया में मुसलमानों की सजा अल्लाह के नजदीक गैर कौम की निगाह में जलील करना। कैसे बनी इसराइल अल्लाह की एक जमाने में महबूब और मुकर्रब कौम थी। कुरान में अल्लाह ने बड़े मोहब्बत भरे अंदाज में फरमाया बनी इसराइल, बनी इसराइल वालों, ओ बनी इसराइल, याकूब की औलाद, मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले, बड़े मोहब्बत के अंदाज में समझाया अल्लाह ने। लेकिन कौम ने रुगर्दानी की, अल्लाह की नाफरमानी की, नबी की बात को नहीं माना। तो फिर उसी बनी इसराइल के बारे में अल्लाह ने कुरान में आयत नाजिल कर दी, ज़ुरिबत अलैहिम ज़िल्ला, कि अल्लाह ने यहूदियों पर जो अल्लाह की एक जमाने में महबूब कौम थी जिल्लत नाजिल कर दी। ज़ुरिबत अलैहिम ज़िल्लत वल मस्कनतु, मस्कनत भी नाजिल कर दी। आज वो जिल्लत, आज वो मस्कनत उम्मत मुस्लिमा पर नजर आ रही। एक जमाने में मुसलमानों की मिसाल दिया जाती थी, आज भी दी जाती है, लेकिन बुराई के अंदर कि मुसलमान सबसे बुरी कौम, मुसलमानों के मामला सबसे बुरे, मुसलमानों की मुआशरत सबसे गंदी। क्यों हम इस हद तक पहुंचे, क्यों हम इतना गिरे, उसकी वाज़ह सूरत नजर आएगी, बड़ा सबब नजर आएगा। हमने कुरान से रिश्ता तोड़ा, हमने हुजूर की जिंदगी से रिश्ता तोड़ा। तो कुरान में मैं चंद बातें आपके सामने अर्ज करता हूं जो नोट करने की, याद रखने की है। इसलिए कुरान पढ़ा करो, तर्जमे के साथ पढ़ा करो, मुअतबर मुफस्सिरीन की तफसीर के साथ पढ़ा करो, उलमा की निगरानी में पढ़ा करो, फिर कुरान के पढ़ने का मजा देखो। उम्मत कुरान देखकर भी नहीं पढ़ती, तर्जमे के साथ भी नहीं पढ़ती। तो जिस चीज से नबी ने जोड़ा था वही कट गई। अब मौली साहब कितना भी बयान करे जोड़ने वाली नहीं है। अरे एक चीज टूट गई वो फेविकोल से चिपकेगी, तो फेविकोल लगा नहीं रहे, बस यूं जोड़ रहे उसको, तो नहीं जुड़ेगी। उम्मत को जोड़ा अल्लाह ने कुरान और हदीस से,
तो बयान करने वाले का, जिम्मेदारों का, तंजीमों का काम है कि उम्मत को कुरान और हदीस से जोड़े। कुरान और हदीस से उम्मत जुड़ेगी, खुद ब खुद उरूज, खुद ब खुद तरक्की हासिल होगी। लेकिन अफसोस सद अफसोस, कुरान से उम्मत जुड़ नहीं पा रही, कुरान से दूर है, कुरान पढ़ती नहीं। तो कुरान में अल्लाह ने मुसलमानों की तनज्जुली, मुसलमानों की जिल्लत भी बयान की, और कुरान में अल्लाह ने कवाइद और उसूल भी बयान किए। जैसे हमने शुरू में अर्ज किया है, कायनात अल्लाह की बनाई हुई है, तो कायनात चलेगी कैसे? हमारी ख्वाहिशात से चलेगी, हमारी चाहत के मुताबिक चलेगी कि अल्लाह के कानून से चलेगी? कुरान कहता है लैस बिअमानीकुम वला अमानी अहलिल किताब। कुरान कहता है लैस बिअमानीकुम वला अमानी अहलिल किताब, कि ये कायनात चलेगी अल्लाह की ख्वाहिशात के मुताबिक। लैस बिअमानीकुम, ना तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक चलेगी, वला बिअमानी अहलिल किताब, और ना अहले किताब की ख्वाहिश के मुताबिक चलेगी। अगर हमारी ख्वाहिश के मुताबिक कायनात चलती ना, तो इस दुनिया के सारे काफिर मर चुके होते। अगर हमारी ख्वाहिश के मुताबिक कायनात चलती तो अमेरिका बर्बाद हो चुका होता। हमारी ख्वाहिश के मुताबिक चलती तो इसराइल फना हो चुका होता, फलस्तीन आजाद हो चुका होता। मुसलमानों पे जहां जहां मजालिम है, जहां जहां मुशरिकाना हुकूमत है, वो बर्बाद हो चुकी होती। बतलाओ हरमैन के इमाम से लेकर मस्जिद अक्सा के इमाम तक, और उस इमाम से लेकर जुमे की हर मस्जिद के इमाम तक, और इज्तेमात के बड़े बड़े अकाबिरीन तक, हर बयान के बाद, जुमे के बाद, ईद के बाद, खुतबे के बाद दुआ करते कि नहीं करते? इमाम हरम भी रो रहे, अल्लाहुम्मा शत्ति शमलहुम, ऐ अल्लाह दुश्मनान इस्लाम की इज्तिमाईयत को खत्म फरमा, मस्जिद जमाहुम, उनमें तोड़ फोड़ पैदा कर दे। लेकिन यहाँ हो रहा और क्या क्या, ऐ अल्लाह उनको हलाक कर दे, बर्बाद कर दे, सफ़े हस्ती से मिटा दे। जुमे के इमाम से लेकर हरम के इमाम तक सब दुआएं करते हैं, हर हफ्ते, हर महीने। लेकिन दुआओं का असर ये हो रहा कि जितना दुआ कर रहे उतना ही मुसलमानों के दुश्मन मुत्तहिद होते जा रहे। अरे दुआ कर रहे कि अल्लाह उनमें इंतशार पैदा फरमा, तो पता चल रहा कि वो सब मुत्तहिद हो जा रहे। पहले तो मुल्क वाले मुत्तहिद हो रहे, तो अब सारी दुनिया के काफिर और मुशरिक भी मुत्तहिद हो जा रहे। दुआ का असर ये हो रहा। तो हमने क्या कहा कि कुरान ये कहता है कि ये कायनात तुम्हारी ख्वाहिश पर नहीं चलेगी। हमने आज कि अगर हमारी ख्वाहिश पर चलती तो हम खुद अभी तक महल्ले में कितने लोगों को मार चुके होते। अल्लाह वो बहुत सता रहा, उसको मार डाल। मुसलमानों का सबसे आसान फार्मूला है, जब इनके नफ्स पर जद पड़ती है, इनकी जबान से सबसे पहले बद्दुआ निकलती। हमारे जैसे लोगों का हाल भी यही है, जरा सा किसी ने मारा, बेटा अल्लाह तेरे को बर्बाद करे, सबसे पहले बद्दुआ निकलती। लेकिन फिर अल्लाह उसको बर्बाद क्यों नहीं कर रहा, देख रहा और ज्यादा आबाद हो गए। इसलिए कि हमारी तुम्हारी ख्वाहिश पर कायनात नहीं चलती है। लैस बिअमानीकुम वला अमानी अहलिल किताब, कायनात अपने उसूलों पर चलती है। अल्लाह का उसूल है, अल्लाह ने इस कायनात को बनाया तो उसके चलाने के और उसमें बसने वाले इंसानों को कब किसको तरक्की देना है, किसको बादशाहत की कुर्सी में बैठाना है, किसको उतारना है, इसका इसका अल्लाह का कानून है। तुम अपने अखलाक अच्छे करो, अपना ईमान अच्छे करो, अपना आमाल अच्छे करो, हम तुम्हें बादशाहत की कुर्सी पे बैठा देंगे। पैसा जमा करो, शोहरत जमा करो, ओहदा जमा करो, नहीं। सहाबा ने ये जमा किया था, क्या? हुजूर की सोहबत में ईमान सीख लिया, अखलाक सीख लिया। हुजूर ने फरमाया जाओ, कहाँ जाओ? जाओ सारी दुनिया में लोगों को इस्लाम का पैगाम पहुंचाओ। सहाबा चले गए, कोई चीन, कोई जापान, कोई इंडिया, कोई हिंदुस्तान, कोई मराकश, कोई कहाँ, कोई मिस्र, कोई ईरान। क्या किया उन्होंने जाकर? तलवार लेकर घूमने लगे? नहीं, किसी ने तिजारत की दुकान लगा दी, किसी ने मामलात करके दिखाए, अपने किरदार से। वो जो चीज मतलूब थी, जो अल्लाह का कानून है कि ईमान आमाले सालेहा, ईमान ले आए, आमाले सालेहा में वो अच्छा अखलाक भी आ गए, अच्छा किरदार भी आ गया, वो बतला दिया। अल्लाह ने कपड़े फटे हुए, तलवार टूटी हुई, बाल बिखरे हुए, उन्हीं को बैठा दिया दुनिया की बादशाहत की कुर्सी पर। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि बैठा दिया,
غیر مسلم مورخین مجبور ہو گئے کہ دنیا کے اندر جتنی قوموں نے دوسری قوموں پر فتح حاصل کی خونریزی کی، لیکن مسلم فاتحین نے جس قوم پر، جس علاقے پر، جس ملک پر قبضہ کیا خونریزی نہیں کی۔ ہم اس کو اپنے آسان زبان میں کہو، ملک نہیں فتح کرتے تھے صحابہ، دل فتح کرتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ کسی ملک کو فتح کرنا یہ کمال نہیں ہے، کمال ہے دلوں کو فتح کر لینا۔ تو سامنے چاہے یہودی ہو، چاہے عیسائی ہو، چاہے ہندو ہو، چاہے مشرک ہو، چاہے دہریہ ہو، جس قوم کا بھی ماننے والا ہو، صحابہ کو دیکھ کر وہ پسیج جاتا تھا، مجبور ہو جاتا تھا کہ کوئی تو بات ہے۔ تو اللہ اس کائنات کو اپنے قانون سے چلاتے ہیں، کسی کے نہ مسلمانوں کی خواہش کے مطابق نہ غیروں کی خواہش کے مطابق، اپنے قانون سے چلاتے ہیں۔ اور اللہ کا قانون یہ ہے، ایمان اعمال صالحہ اپناؤ، تمہیں عروج دیں گے، تمہیں ترقی دیں گے۔ اور مثالیں موجود ہیں، ایمان اعمال صالحہ کمزور کر دو، اس بیٹھی ہوئی کرسی سے تمہیں اتار دیں گے۔ اللہ نے اتار دیا اور ایک لمبا عرصہ ہو گیا وہ کرسی کو مسلمان تک رہے، جھاک رہے کہ اس کرسی پر کب بیٹھیں گے۔ اللہ کا اعلان ہے قرآن میں، بیٹھو گے، لیکن ہماری شرط پوری کرو، وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ قرآن کا اعلان ہے، انتم الاعلون، تم ہی سر بلند رہو گے۔ کیا مطلب؟ جس میدان میں جاؤ گے کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ شرط ہے، شرط ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن بن جاؤ۔ مومن کا مفہوم زمانے کے مسلمانوں نے بدل لیا، مومن کا مفہوم یہ بدل بنا لیا ہے کہ بس ایک مرتبہ کہہ دو لا الہ الا اللہ، بن گئے مومن۔ یہ مومن کا مفہوم بنا لیا نہیں، مومن کا مفہوم ہے 24 گھنٹے کی زندگی اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری پر گزرے، یہ ہے مومن کا مفہوم۔ اپنی خواہشات، اپنے جذبات کی مکمل قربانی، یہ ہے مومن کا مفہوم۔ سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کے اندر، یہ ہے مومن کا مفہوم۔ جب امت اس پر آئے گی وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، شرط ہے تم مومن بن کر تو دکھاؤ، دنیا تمہارے قدموں میں نہ ڈال دی تو پھر کہنا۔ اور مومن نہیں بنتے، مومن نہیں بنتے تو پھر امام حرم سے کسی سے بھی دعا کرا لو، تمہاری حالت نہیں بدلے گی۔ کسی سے بھی دعا کرا لو، حالت نہیں بدلے گی، تمہاری ذلت ختم نہیں ہوگی، تمہاری رسوائی ختم نہیں ہوگی۔ ہم تمہاری خواہشات پر کائنات نہیں چلائیں گے، ہم کائنات چلائیں گے ایمان اور اعمال صالحہ پر۔ تو ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ یہ بد دعائیں دینا، خواہشات، اس سب سے زیادہ ضروری ہے اپنے ایمان اور اعمال پر محنت کرنا، اپنے کردار اور اخلاق پر محنت کرنا۔ دنیا میں جن قوموں کو ترقی ملتی ہے ان کے کردار دیکھے جاتے ہیں، ان کے اخلاق دیکھے جاتے ہیں، ان کے اعمال دیکھے جاتے ہیں، نمونے کے طور پر بتانے کے لیے مسلمانوں کے اخلاق، اعمال، کردار نہیں رہے۔ نمونے کے طور پر کہ جاؤ فلاں محلے میں معاملات کرنا ہے، جاؤ اکولے کا فلاں محلہ ہے، فلاں محلے کی فلاں گلی ہے، وہاں ایک صاحب رہتے ہیں، ان سے معاملہ کر کے دیکھو۔ نمونے کے طور پر بتانے کو نہیں ہے، نمونہ سمجھتا کہ نہیں، نقشہ، ایسا نقشے کے، نمونے کے طور پر بتانے کے لیے ایک نہیں ہے کہیں کہ معاملات کرنا ہے تو وہاں رہتے گلی میں ایک مسلمان، ان سے جا کر کے دیکھو۔ معاشرت، زندگی کیسے بسر کرنا، نمونے کے طور پر بتانے کے لیے نہیں ہے کہ پڑوسیوں کے ساتھ کیسے رہنا، گھر والوں کے ساتھ کیسے رہنا، اپنوں کے ساتھ کیسے رہنا، غیروں کے ساتھ کیسے رہنا۔ معاشرت، زندگی معلوم ہے حضور کی، اپنوں کے ساتھ، پرایوں کے ساتھ کیسے رہے، لیکن کائنات میں، دنیا کے اندر نمونے کے طور پر بتانے کے لیے نہیں ملتا کہ فلاں مسلمان ہے، اس کی معاشرت جا کر دیکھو۔ معاملات، معاشرت، اخلاق، پورے اکولا کے اندر اخلاق بدلانے کے لیے فلاں سے جا کر مل لو، وہ بتلائیں گے حضور والے اخلاق، بتلائیں گے نہیں، کر کر دکھلائیں گے کہ ان کو تھپڑ بھی مارو تو غصہ نہیں آ رہا۔ اخلاق نمونے کے طور پر بتلانے کے لیے نہیں ہے۔ پھر دعا امام صاحب کرے یا امام حرم کرے، نہیں بدلنے والا۔ ذہن سے یہ خیال ہی نکال دو کہ ہماری دعاؤں سے کچھ ہو جائے گا۔ قرآن نے اعلان کر دیا، لیس بیمانیکم، نہیں نہیں، تمہاری خواہشات کوئی قابل نہیں۔ تمہاری خواہشات اس وقت چلے گی جب تم ہماری شرط پوری کرو گے، اور وہ شرط ہے اپنے ایمان کو مکمل کرو، اپنے اعمال جس میں اخلاق، کردار سب آگے، اس کو درست کرو۔
जमाना इतना इस्लाम से दूर हो गया कि एक जमाना था 1,24,000 थे ना, 1,24,000 के 24 नमूना थे। और यहाँ अकोला की, पूरे अकोला जिला की 20,00,000 आबादी है मुसलमानों की। कितनी? 20,00,000 आबादी अकोला जिला के अंदर रहती है गालिबन। उस 20,00,000 के अंदर मेरे इल्म के मुताबिक एक ऐसा बता दो नमूना कि इसके आमाल अखलाक अतवार ऐसे होना चाहिए। आप अंदाजा लगाओ 20,00,000 में एक नहीं मिल रहा, 35 करोड़ में एक नहीं मिलेगा आपको। मुश्किल से कोई छुपा हुआ होगा तो पता नहीं कहां से अल्लाह हालात बदलेगा। होना तो ये चाहिए था कि अकोला में 20,00,000 है, हिंदुस्तान में 35 करोड़ है, ये 35 करोड़ नमूना बन जाते, ऐसे मार खा लेते, सह लेते, कोई बात नहीं। हुजूर मक्का के अंदर इसलिए कि मुसलमानों का एक मिशन है, वह है अल्लाह ने जो दिया है वो ये है कि इस्लाम को सारी दुनिया में फैलाओ। ताजिर का एक मिशन है कि अपना कपड़ा बेचना है, तो ताजिर बेचते टाइम ग्राहक डांटे मारे गाली दे बुरा भला कहे, गुस्सा आने के बावजूद पी जाता। उसको मालूम है आज गुस्सा कर दूंगा ना तो कल को मेरी दुकान पर नहीं आएगा। मुसलमान इस्लाम का ताजिर है, इस्लाम को लोगों तक पहुंचाने वाला है, इस्लाम का पैगाम पहुंचाने वाला है। एक जरा सा किसी ने बोल दिया तो आपे से बाहर हो गया, आपा खो देता अपना कि मैं क्या हूं करके। हुजूर मक्के में मेहनत कर रहे, मशहूर हदीस है, मुशरिकीन हुजूर की शान में खूब गुस्ताखियां कर रहे, मार रहे, कोई मार रहा है, कोई थूक रहा है, कोई कांटे डाल रहा है, कोई अजियत तकलीफ पहुंचा रहा है। घर पर आते हैं, नन्ही बच्ची देखती है कि वालिद साहब उम्दा लिबास में गए थे, उम्दा चेहरे के साथ गए थे, चेहरा गर्द आलूद है, चेहरे पर धूल बैठी हुई है, लिबास मैला हो चुका है। ऐसा नहीं है कि मानने वाले नहीं थे मक्के के अंदर। जब हजरत फातिमा कहती है कि अब्बा जान ये क्या हो गया, आपकी कौम ने आपके साथ क्या कर दिया, वो तारीखी जुमला हुजूर की जबान से आता है कि थोड़े दिन तू सबर कर, थोड़े दिन मैं सबर करता। इस्लाम में मुसलमानों की तकालीफ पर उनको सबर करना सिखलाया गया। इसलिए जैसे अब यहां मैं पहुंच गया तो एक बात अर्ज कर दूं, जैसे चल रहा ना भी गुस्ताखी का मसला हमारे शहर अकोला के अंदर, जिसको लेकर मुसलमान भड़क जाते और गैरों को भी ये बात मालूम हो गई कि इनको आग में डालना है, इनको जलाना है, इनको जेल में डालना है, इनकी जायदाद को नुकसान पहुंचाना है, इनकी जवानों की जिंदगी खत्म करना है, इनकी मईशत, इनके कारोबार को खत्म करना है, तो हमको फार्मूला मिल गया। वो फार्मूला ये है कि इनके नबी की शान में गुस्ताखी करो, ये मेंढक की तरह बाहर आ जाएंगे, फिर उसके बाद इन पर कार्रवाई करो, कानून के जरिए इनको खूब पीटो या जो भी करना है करो। यहाँ समझने की बात कितनी आसान सी, हुजूर की सीरत हम तो बारहा अर्ज करते हैं कि हमको शिकायत है लोगों से कि सीरत क्यों नहीं पढ़ते। हुजूर के मानने वाले हैं लेकिन जिंदगी में एक सीरत की किताब नहीं खत्म करी अभी तक। हुजूर की सीरत का आता पता ही नहीं कि हुजूर ने मक्के में कैसे रहे, मदीने में कैसे रहे, अपनों के साथ कैसे रहे, गैरों के साथ कैसे रहे। अरे गुस्ताखी चलो वो अलग चीज है, हम 24 घंटे जो गुस्ताखी हुजूर की कर रहे हैं उसका क्या होगा। चेहरे पर दाढ़ी नहीं, ये गुस्ताखी नहीं है। घरों के अंदर अलल ऐलान गंदे गाने चल रहे हैं, गुस्ताखी नहीं है। बुखारी शरीफ की हदीस मौजूद है, गाना बजाने वालों पर वाइदे मौजूद है, महल्ला महल्ला, बल्कि फैशन निकल गया, हर गली के अंदर हर तीसरे दिन डीजे लगा हुआ, ये गुस्ताखी नहीं है। और डीजो पर ऐसा नहीं कि गाने, ऐसे गाने तो वैसे भी हराम है, लेकिन उन गानों को सुनने के बाद एक लम्हा सोचना पड़ता कि मुसलमान है कि काफिर है। कुफरिया गाने बजाते हैं, कुफरिया गाने, ये गुस्ताखी नहीं है। ये कुरान कहता है सूदी मामला, हर तीसरा जवान सूद के अंदर मुलव्वज़ है, हर तीसरा चौथा जवान इस जमाने के अंदर किसी इंटरेस्ट के मामले में फंसा हुआ है, ये गुस्ताखी नहीं है। तो अपनी गुस्ताखी तो समझ में नहीं आती। कुरान में ऐलान जंग है, नबी की गुस्ताखी वाले से ऐलान जंग नहीं है, ऐलान जंग है सूदखोरों के साथ। मुसलमान की हर गली के अंदर एक सूदखोर मिल जाएगा, एक नहीं कई कई मिल जाएंगे जिनके साथ अल्लाह का ऐलान जंग है, वो गलियों में घूम रहे हैं, गुस्ताखी नहीं है। लेकिन शैतान को और शैतान के चेलों को हरबा मालूम हो गया, क्या कि क्या करो, गुस्ताखी करो बाहर निकलेंगे, इनको खुद नहीं मालूम गुस्ताखी क्या होती क्या नहीं। क्या अच्छा होता कि मुसलमानों को अपने नबी का पैगाम याद होता कि ठीक है गुस्ताखी कर लिए, आ जाओ मस्जिद के अंदर, ये मुल्क हिंदुस्तान है, यहाँ अभी कानून बाकी है,
यहाँ के अकाबिरीन, यहाँ के उलमा, यहाँ के मुज्तहिदीन, यहाँ के जिम्मेदार, उन सब का कहना है कि हिंदुस्तान में भी कानून है, हम अपनी सारी लड़ाई कानून के दायरे में लेकर लड़ेंगे। और ऐसा लड़ रहे हैं, मुल्क हिंदुस्तान के अंदर जितने लोगों के हकूक पामाल हो रहे हैं, वो दिल्ली के अंदर जंतर मंतर पर फुला जगह कानून के दायरे में रहकर हुकूमत से लड़ रहे। एक मुसलमान कौम है जो जहालत की इंतहा को पहुंची हुई है, किसी की तरफ से कुछ होता ये भूल जाता। और उसकी वजह ये है, कोई कहे तो मुसलमानों का जवाब है, मैं उसका जवाब देता हूँ, तुम कानून की बात कर रहे हो, अरे हम तो अल्लाह के कानून को नहीं हम तो अल्लाह के कानून को नहीं अपनाते, नौज़ बिल्लाह, तुम हिंदुस्तान के कानून की बात कर रहे हो। इसलिए कि अल्लाह का कानून है ना, बदनजरी नहीं करना, पूरा कानून अल्लाह ने कुरान के अंदर, कुरान दस्तूर हयात मंशूर हयात है, कुरान एक कानून की किताब है, कुरान अल्लाह का एक उसूल है। तो मुसलमानों ने अपने अमल से बतला दिया कि नऊज़ बिल्लाह, जब हम अल्लाह का कानून नहीं मानते तो दुनिया के कानून क्या हमारी निगाह में। तो बहरहाल बात दूसरे मौजू पर चले जाएगी। हम ये अर्ज कर रहे थे कि अपनी जिंदगी दुनिया में आने का अपना मकसद पहचानना है, वह है दीन को सारी दुनिया में फैलाना। वअंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन को याद रखना, अल्लाह ने जो शर्त लगाई उसको याद रखना। तो जहां कहीं हालात ऐसे बने जो मिजाज के मुखालिफ, दीन के मुखालिफ, शरीयत के मुखालिफ, दिल चीर रहा है कि नबी के शान में गुस्ताखी हो रही है, लेकिन कानून अगर उसकी इजाजत नहीं दे रहा, तो कुरान खुद कहता है कि अपने इलाके कानून को उसके मुताबिक चलो। अरे हिंदुस्तान में कोई आलिम नहीं बचा, कोई मुफ्ती नहीं बचा, कोई तंजीम, सब बचे, सबका कहना है कि कानून है तो कानून के दायरे में रहो। लेकिन है मुसलमान के अजीब, इन पर एक जज्बात तारी है, वो जज्बात भूल जाते हैं। जज्बात, और ये हमने इसलिए अर्ज किया ना, ख्वाहिशात और जज्बात को हुजूर के तरीके पर लाओ, अपनी ख्वाहिशात अपने जज्बात भी हुजूर के तरीके पर पूरे करो। तो हुजूर अगर, अच्छा एक आसान सा जवाब, जब यहाँ पहुंचे हम, हुजूर के जमाने में, अगर इस जमाने में हुजूर मौजूद होते और कहीं गुस्ताखी होती तो हुजूर क्या करते, एक हल जवाब मिल जाएगा उसको। हुजूर मौजूद होते इस जमाने में और मसलन मक्के की जिंदगी है, काफिरों की हुकूमत है, मुशरिकों की हुकूमत है, हुजूर मौजूद है, हुजूर की शान में गुस्ताखी हो रही, तो हुजूर ने क्या किया, हुजूर क्या करते? हुजूर ये करते जैसा कि सीरत में मौजूद है, हुजूर तलकीन करते सबर की, काहे की सबर की, सबर कर लो, सबर कर लो, सबर कर लोगे, बोलने दो बुरा, बोलने दो बुरा, सबर कर लो। हाँ, सबर कैसे करो, आमाल के साथ। सबर कैसे करो, अल्लाह के आ जाओ दरबार में, माथा टेक दो, रो अल्लाह के सामने, अल्लाह से अपना कुर्ब बढ़ा लो, अल्लाह से अपनी नजदीकी बढ़ा लो, रसूलुल्लाह के एक अदना अदना तरीके को अपना लो, फिर देखो अल्लाह तबारक व तआला कैसे हरकत में लाते अपने कायनात का निजाम। लेकिन जब मुसलमानों को आमाल की दावत दी जाती तो मौलवी साहब ये थोड़ी है हुजूर की मोहब्बत, फजर की नमाज पढ़ना जमात के साथ, तो किसने बोल दिया तुमको हुजूर की मोहब्बत है? हुजूर के मुताबिक लिबास पहनना, रहना, मामलात करना, किसने बता दिया तुमको? ये नहीं है हुजूर की मोहब्बत, नऊज़ बिल्ला। बस हुजूर की मोहब्बत ये है कि निकलो चौराहे में, चौक पर नारे लगा दो, ये हुजूर की मोहब्बत है। ये मोहब्बत का गलत मफहूम कुछ मुकर्ररों ने, कुछ वाइजों ने, कुछ तंजीमों ने, कुछ सियासतदानों ने मुसलमानों के दिमाग में भर दिया। आज जो नाहक जेलों में कैद है, उनके वालिदैन से जाकर पूछो क्या उनके दिलों पर बीत रही। तो इसलिए इस तरीके से नहीं चलेगा, ये तरीका रहेगा तो हमने जो अर्ज किया ना कि ये जिल्लत, ये रुसवाई, ये मार, ये पीट, ये अल्लाह की तरफ से मुसल्लत है। इस कायनात में सब कुछ करने वाले सिर्फ और सिर्फ अल्लाह है। तो एक बात हमने अर्ज की थी, क्या लैसा बियमानीकुम वला अमानी अहलिल किताब, अल्लाह तुम्हारी ख्वाहिशात पर नहीं चलते, अल्लाह अपने उसूल पर चलते हैं। अल्लाह का उसूल, अल्लाह का कानून इस दुनिया के साथ वो है ईमान और आमाले सालिहा का। ईमान मजबूत करो, आमाले सालिहा अपनाओ, अच्छा अखलाक अपनाओ, अब अल्लाह तुम्हारी तरक्की को, तुम्हारी तनज्जुली को तरक्की से बदलेगा, तुम्हारी जिल्लत को इज्जत से बदलेगा, तुम्हारे फक्र को गनीमत, तुम्हारे फक्र को माल से बदलेगा। और भी चंद चीजें हैं, वक्त हो चुका, हम उनवान उसका अर्ज कर देते।
एक चीज और है कि इस कायनात में अल्लाह उसी को बाकी रखते हैं जो नाफे हो, जिसकी जिंदगी से दीन, जिसकी जिंदगी से या तो दुनिया को फायदा पहुंच रहा हो या दीन को, हम आइंदा हफ्ते इस पर अर्ज करेंगे, और जिसकी जिंदगी से ना दीन को फायदा है ना दुनिया को फायदा, अल्लाह ऐसे लोगों को दूसरों के जरिए मार काट कर फना कर देते हैं। तीसरी चीज जिसको भी हम आइंदा हफ्ते अर्ज करेंगे, तकवा नेकी, ये इंसान के जो जहन में आती वही नेकी नहीं है। जैसे जवान लड़कों को और नौजवानों को जिनमें जोश है उनके जहन में क्या आता है, नेक अमल वही है जो उनके दिल में आ गया, बोले ये नेकी है इसलिए व्हाट्सएप पे चला देते, बोलते इसको आगे बढ़ाओ इतना सवाब मिलेगा। कुरान क्या कहता है, लैसल बिर्रा अंता तुल बुयूता मिन ज़ुहूरिहा, तुम्हारे अपने बनाए हुए कानून नेकी नहीं है। नेकी क्या है कुरान तुमको बतलाएगा। इसी तरीके से इस कायनात में पनपना है, कुछ करके दिखाना है, इस्लाम के खातिर कुछ करना है, तो उसके लिए जोहदे मुसलसल है। एक दो दिन से काम नहीं चलेगा, दो दिन नमाज पढ़ लिए, दो दिन अच्छे अखलाक कर लिए, दो दिन दीन पर अमल कर लिए, इससे नहीं काम चलेगा। उसकी भी कुरान के अंदर आयतें मौजूद है। अल्लाह ने जिंदगी रखी, तौफीक दी, तो इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते अर्ज करेंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सबको कहीं सुनी बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए, गलती कोताही को अपने फज्ल से मुआफ़ फरमाए।